शुभ सकाल दर्शक बंधु आज जनवरी मास 12 तारिख शुक्रवार चलते सरकारी चाकरी पर आशायी बड़ सुजोग रही। भारत सरकार अधीन डाकघर विभाग किसी पदवी नियुक्ति दिखाई। डाक विभाग पोस्ट कार ड्राइवर पदवी नियुक्ति प्रकाश पाई विज्ञप्ति योग्य आग्रही भारतीय डाक विभाग ऑफिशियल वेबसाइट इंडिया पोस्ट gov.in को जाई आवेदन करें। अनुदान प्राप्त बेसरकारी हाईस्कल रे खाली पड़ी 2000 शिक्षक पदवी एनिमंते आवेदन आह्वान रही। ओडिशा सरकार उच्च प्राख्या शिक्षा विभाग एथि पदवी निमंते आवेदन पूर्व इच्छुक प्रार्थी माने सर्वनिम्न बयस 21 वर्ष होता आवश्यक। एसहित चलित वर्ष जनवरी 1 तारिख सुधा बयस 38 वर्ष ऊर्ध होता आवश्यक। प्रार्थी माने जन्म तारीख 1986 मसीहा जनवरी 2 तारिख 2003 मसीहा अनुजाई एंड्रॉयड डिवाइस गूगल यार जीमेल आप्रे एकाधिक इमेल सिलेक्ट करने विकल्प आरंभ करिछि। एंड्रॉयड डिवाइस जीमेल आप्रे थिबा उपभोक्ता मानक यह धीरे धीरे उपलब्ध होछि। नूतन विकल्प उपभोक्ता मानक थरे 50 इमेल सिलेक्ट करने अनुमति हेबो। एने प्रस्तुत शेष होछि। मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक यह घोषणा करेंगे। ए संपर्क जनगणना सूचना देते 5टी तथा नवीन ओडिशा अध्यक्ष कार्तिक पांड्यान आज बालेश्वर नीलगिरी रे आयोजित एक सभारे से यही सूचना प्रदान कर। वर्तमान राज्य में मधुबाबू पेंशन योजना रे वार्धक्य और विधवा भत्ता प्रदान कर बयस सीमा 60 रु ऊर्ध्व हेले विधवा सारा राज्य में ड्राइवर स्टीयरिंग छाड़ आंदोलन तृतीय दिन आंदोलन प्रभाव सबुठी देखा मिली। ड्राइवर आंदोलन जो ओमफेड सेवा प्रदारी देउचंती। सबुठु बड़ कथा होछि आसंता काली अपराह्न सुधा देखा जाय पारे पेट्रोल संकट। एने सूचना देते उत्कल पेट्रोलियम गिल्ड संघसा। सोना मूल्य ह्रास कौन चिन्ह वर्ण देखा जाऊ नहीं। दिल्ली सरफा बाजार में 10 ग्राम सोना मूल्य 60,000-5,000 टंका पाखापाखि पहुंची देखा। ए सहित रूपा मूल्य क्रमगत भाव वृद्धि पाउछि। पेंशन भोगी अन्य सहायता योग्य वर्ग और संचार बास करुवा परिवार गुड़िक बीएसवाई नवीन कार्ड मिल परिवर्तित पर्याय संभावना बाद पड़ा वर्ग सामिल कर राज्य सरकार नीतिगत निष्पत्ति नहीं। विभिन्न क्षेत्र में कार्यरत कार्यकारी मानू सरकार पेंशन योजना लागू कर कर्मचारी मानू 60 वर्ष पर पेंशन प्रदान करने नियम कर सरकार। किंतु वर्तमान एथिरे एक बड़ परिवर्तन एणिकी कर्मचारी मानू 60 वर्ष बदले 50 वर्ष रु यही पेंशन प्रदान कर 50 वर्ष बयस पेंशन योग्य करें कर्मचारी। एने राज्य सरकार पक्षर एक बड़ घोषणा कर। नंबर 3 दिन को दिन सारा विश्वर व्हाट्सएप लोकप्रियता बढ़िबार लगी। यूजर्स को सबुठार भल एक्सपीरियंस देवाई लगातार नुआ नुआ फीचर आनी थाए यही कंपनी। 2023 मसीह व्हाट्सएप अनेक प्रकार फीचर सामिल करिछि। लोक सेवा आयोग ओपीएससी द्वारा प्रचालित असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर ऑफिसर एएसएसओ परीक्षा फल प्रकाश पाई। 787 जन परीक्षार्थी कृत कार्य होती। 2022 मसीहा अगस्ट मास 23 तारिख रु डिसेम्बर मास 4 तारिख पर्यंत होता साक्षरताकार एवं प्रमाणपत्र जांच पर शनिवार दिन ओपीएससी द्वारा चूड़ांत तालिका प्रकाश पाई। सोशल मीडिया बहुत दृढ़ भाव में बढ़ी। छोट पिला आरंभ कर वृद्ध पर्यंत गृहिणी आरंभ कर कर्मजीवी व्यवसायी समस्त मध्य सोशल मीडिया यूजर्स आसी बड़ जरूरी खबर। गोटे भूल कारण आपण अकाउंट सबुदिन बंद हो पारे। सोशल मीडिया केंद्र सरकार एक नियम प्रस्तुत कर जो अकाउंट गत 3 वर्ष धरी खोला हो न सही अकाउंट को स्थायी भाव में बंद कर दिया। प्राय सप्ताह पर दिल्ली गहना बाजार में सोना एवं रूपार पाइकारी दर ह्रास पाई। इंडिया टुडे खबर अनुसार वर्षर शेष में सोना और रूपा दर सामान्य कमी। भारतीय गहना संशोधन को अनुसार गुरुवार संध्या समय 10 ग्राम 24 कैरेट शुद्ध सोना दर 63,452 टंका रही।
ଏହା ହ୍ରାସ ପାଇ 63,342 ଟଙ୍କାରେ ପହଞ୍ଚିଲା। ସେହିପରି ମୋ ବସ୍ରେ ଆଉ 200ଟି ଇ ବସ୍ ଚଳାଚଳ ନିମନ୍ତେ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଏକ ଘରୋଇ ସଂସ୍ଥା JBM ଇକୋ ଲାଇଫ୍କୁ 933.24 କୋଟି ଟଙ୍କା ଦେବେ। ଏହି ସଂସ୍ଥାର 9 ମିଟରରୁ 10 ମିଟର ଲମ୍ବ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ୍ ବସ୍ କିଣିବା ସହ ଏହାର ଆବଶ୍ୟକ ଭିତ୍ତିଭୂମି ନିର୍ମାଣ, ସାରା ରାଜ୍ୟରେ ଡ୍ରାଇଭର ରକ୍ଷଣାବେକ୍ଷଣ ଷ୍ଟିୟରିଂ GCC ଛାଡ଼ ଆନ୍ଦୋଳନ ନମ୍ବର 5 ପାଣିପାଗ ତୃତୀୟ ଦିନ। ବିଭାଗର ସୂଚନା ଅନୁଯାୟୀ ଆନ୍ଦୋଳନ ପ୍ରଭାବ ଜାନୁଆରୀ 5 ସବୁଠି ବେଳକୁ କିଛି ଦେଖିବାକୁ ଜିଲ୍ଲାରେ ମିଳିଛି। ବର୍ଷା ଡ୍ରାଇଭର ବାନି ଆନ୍ଦୋଳନ ଯୋଗୁଁ ଆକଳନ କରାଯାଇଛି। ଓମଫେଡ୍ ଜାନୁଆରୀ 5 ସେବା ତାରିଖରେ କେନ୍ଦୁଝର, ପ୍ରତ୍ୟାହାରୀ ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ଓ ଦେଉଛନ୍ତି। ମୟୂରଭଞ୍ଜ ହାଲୁକା ସବୁଠୁ ବର୍ଷା ବଡ଼ ହେବ। କଥା ହେଉଛି ଆସନ୍ତାକାଲି ଅପରାହ୍ନ ସୁଦ୍ଧା ଦେଖାଯାଇପାରେ ପେଟ୍ରୋଲ ସଂକଟ। ଏନେଇ ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି ଉତ୍କଳ ପେଟ୍ରୋଲିୟମ ଗିଲ୍ଡର ସଂଘ ସା